ना ब्रांडी ना रम, सर्दियों के लिए सीरा यमी यम यम। आप सभी का स्वागत है दोस्तों काली की थाली सबसे निराली में। चलिए शुरू करते हैं। 2 चम्मच देसी घी लेंगे। अब बारी है इसमें 2 चम्मच बेसन ऐड करने की। दोस्तों बेसन को फटाफट हिलाते रहेंगे जो इसमें लंप ना बने। और इस रेसिपी को बनाते समय दोस्तों पहले से ही ड्राई फ्रूट वगैरह रेडी करके रखिएगा काट वाट के। अब इसमें 8 से 10 बारीक कटे हुए काजू, इतने ही बादाम, 2 चम्मच चिरौंजी और मगज के बीज। दोस्तों आप लोगों को अगर मेरी रेसिपी अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। दोस्तों ये बेसन के सीरे की रेसिपी सर्दी में जुखाम खांसी को छूमंतर कर देगी, पास ही नहीं आने देगी दोस्तों, अगर आप इसका हफ्ते में 2 बार सेवन करेंगे। अब आप लोग देख सकते हैं कि ड्राई फ्रूट अच्छे से रोस्ट हो गए हैं और साथ ही साथ बेसन का भी कलर डार्क ब्राउन सा हो गया है। अभी इसको थोड़ा सा और डार्क ब्राउन होने देंगे दोस्तों। अब इसमें 1 चुटकी सौंठ पाउडर डालेंगे, 1 चुटकी काली मिर्च पाउडर, 2 चम्मच चीनी डालेंगे। आप लोग स्वाद अनुसार भी डाल सकते हैं। मिक्स करेंगे अच्छे से। 200 ml पानी, लगभग 1 गिलास। अच्छे से मिक्स करेंगे और दोस्तों हाई फ्लेम पे 2-3 उबाले देंगे इसमें, जो इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी थिक हो जाए। और दोस्तों गर्मा गर्म इस रेसिपी का आप लोग स्वाद लीजिए और अपनी सेहत का ख्याल रखिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग काली की थाली सबसे निराली।